हेलो दोस्तों, मैं मुस्तफ़ा हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। ये गाड़ी बलेनो है डीज़ल, जो मेरे वर्कशॉप में कई दफ़ा विज़िट कर चुकी है और कस्टमर की वॉइस ऐसी है कि मेरी गाड़ी बंद हो जाती है। चालू होती है, चलती है 100 किलोमीटर 200 किलोमीटर, फिर एकदम से बंद हो जाती है। और जब भी मेरे वर्कशॉप में आई तब गाड़ी चालू ही आई, कभी बंद नहीं आई। और हमने स्कैन भी किया, स्कैन करके भी चेक किया, लेकिन वहाँ पे भी कोई ट्रबल दिखा नहीं रहा है। आखिरकार इसका प्रॉब्लम हमें मिल ही गया। हमने इसमें सारी चीज़ें चेक कर ली, हाई प्रेशर पंप, फील्ड रेल प्रेशर, फ्यूल टैंक, फ्यूल पंप, सारी चीज़ें एक्यूरेट है, किसी में दिक्कत नहीं। फिर भी गाड़ी चालू में बंद हो जाती है। कल मैं लेके गया था इसे रोड टेस्ट पे, तो रास्ते में ही गाड़ी बंद हो गई। तो क्या प्रॉब्लम है अब देखते हैं। सबसे पहले देखिए, गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, ये गाड़ी चालू नहीं हो रही है। अगेन सेल मार रहा हूँ, देखिए गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो क्या है प्रॉब्लम? हम सारी चीज़ें चेक कर लेते हैं, कभी हाई प्रेशर पंप डाल देते, कभी फ्यूल रेल प्रेशर रिप्लेस कर देते, कभी फ्यूल पंप रिप्लेस कर देते। और एक छोटी सी चीज़ जो हम कभी चेक नहीं करते, और यही गलती हमारे से भी हुई है। देखिए मैं दिखाता हूँ दिक्कत कहाँ पे है। देखिए ये इसका फ्यूल पंप है, और ये फ्यूल पंप के ऊपर ये उसका जो ये गुलाबी कलर का जो वायर है, ये वायर है मेन सप्लाई। फ्यूल पंप को ऑन करने के लिए ये आगे से पावर सप्लाई आएगा और फ्यूल पंप ऑन होगा। देखिए ये इसकी हालत कैसी हो गई है, दिख रहे हो, ये जल चुका है। तो इससे क्या होता है, जब भी ये गाड़ी जब गर्म होती है कुछ समय चलने के बाद, तो खुद ब खुद इसमें रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, और जिससे पावर सप्लाई कट हो जाता है, और हमारा फ्यूल पंप बंद होने से गाड़ी बंद हो जाती है। दिख रहा है, तो ये दिक्कत है। अभी मैं इसे यहाँ से प्रॉपरली कर दूँगा। देखिए ये मैंने प्रॉपरली लगा दिया, और उसके बाद देखिए अभी मैं सेल मारूंगा, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई। ठीक है, अब गाड़ी चलेगी, गर्म होगी, वो कपलर जो है ये गर्म होगा, और ये गुलाबी कलर के वायर में रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, तो गाड़ी हमारी बंद हो जाएगी। देखिए अभी मैं इसे यहाँ से थोड़ा सा करूँगा, देखिए ये गाड़ी बंद हो गई, ये गाड़ी बंद हो गई। अब गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होगी। तो ये है इसका प्रॉब्लम।